वाई डू वी स्नीज, हमें छींक क्यों आती है? एक्चुअली स्नीजिंग इज द बॉडीज वे टू रिमूव इरिटेंट्स फ्रॉम द नोज. डस्ट, pollen or germs trigger a sudden burst of air to clean the nasal passage. छींक नाक से जरासीम, गर्द या खारिश पैदा करने वाले ज़रात को निकालने का जिस्म से बेहतरीन तरीका है. ये हवा के धमाके से अंदर की सफाई करती है. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर भी करें. थैंक यू.